बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं अपने चैनल रेसिपी एक्सपर्ट में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। इससे पहले कि हम अपनी रेसिपी की जानिब बढ़ें, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरी वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। आज की हमारी रेसिपी है फिश नगेट्स। अब हम बढ़ते हैं इसके अज्जा की जानिब। मछली के नगेट्स अज्जा: मछली के फिले आधा किलो, आलू उबालकर भुर्ता बना लें 2 अदद, कुटी हुई काली मिर्च आधा चाय का चमचा, लहसुन चॉप किया हुआ 1 जब्बा, हरी मिर्चें चॉप की हुई 4 अदद, हरा धनिया चॉप किया हुआ 2 खाने के चमचे, प्याज बारीक कटी हुई 1 अदद, अंडा फेंटा हुआ 1 अदद, डबल रोटी का चूरा 1 प्याली, नमक आधा चाय का चमचा, तेल तलने के लिए, टाटर सॉस हमरा पेश करने के लिए। अब हम बढ़ते हैं मछली के नगेट्स की तरकीब की जानिब। तरकीब: फिले को उबालकर भुर्ता बनाना। इसमें आलू, काली मिर्च, लहसुन, हरी मिर्चें, हरा धनिया, प्याज और नमक मिला लें। इस आमेज़े के नगेट्स बना लें। इन्हें पहले अंडे फिर डबल रोटी के चूरे में लपेट लें। कढ़ाई में तेल गरम करें और नगेट्स सुनहरी तलकर जाजिब कागज़ पर निकालें। मज़ेदार नगेट्स टाटर सॉस के हमरा पेश करें। नाजरीन, ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इंशाअल्लाह अब हम मिलेंगे अगली रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।